एक लड़की बिल्ली के साथ चल रही थी, तभी अचानक बत्तख और चोर आमने सामने आ जाते हैं। वह चोर अपनी जान बचाते हुए बत्तख को कचर कर चला गया। तभी वह तक वहां पर बेहोश होकर गिर गई और चोर भग गया। तभी वह लड़की के साथ जो बिल्ली जा रही थी उस बत्तख के पास आए और उसे उठाई सहलाए और यूज बॉक्स में भरकर लेकर रेलवे की पटारी पर जकार उसका मलहम दे किया और उसकी जान बचाई। उस वक्त को ठंड लग रही थी, उसको छदार उदाया और अग्नि जलाकर गर्म हाथ दिया। तभी बिल्ली एक नादी में पानी पीने गई। तभी अचानक एक बात, बिल्ली को उठाकर आसमान की ओर ले जा रहा था और उसे नादी में फेंक दिया है। बिल्ली नादी में डूब रही थी। तभी बत्तख ने सुना और उसी नादी में छलांग लगा दिया और बिल्ली को बचा लिया। बिल्ली बहुत खुश हुई और यूं लगा कि मैंने किसी की मदद की थी, वह भी मेरा मदद किया है।